तो फ्लिपकार्ट की बीबीडी सेल हो या फिर मिंत्रा की बीएसएस सेल हो, मतलब इसमें आपको इतना हैवी डिस्काउंट मिल रहा है। और खासकर इस समय जो फ्रिज है, यानी कि रेफ्रिजरेटर पे आपको जो ऑफर मिल रहा है, कहीं नहीं मिलेगा। 10-10 हज़ार, 20-20 हज़ार रुपए ड्रॉप देखने को मिल रहे हैं। और ये स्टोरेज इसमें इतना होता है, जो आपके घर का छोटा कमरा, इतना स्टोरेज आपको मिल जाएगा, एडवांस टेक्नोलॉजी से भरा। सारे एफिलिएट लिंक मैंने डिस्प्ले पे ऐड कर दिए हैं। क्लिक करिए, बाय करिए। ऐसी 60 यानी कि प्रोडक्ट मैंने ऐड कर दी। छोटा सा एरो दिखेगा, उस पे क्लिक करें, बाय करें।